हेलो एवरीवन, वेलकम टू गोल्डीज टेस्टफुल किचन। आज हम आपको बहुत इजी बनने वाला केक सिखा रहे हैं जो माइक्रोवेव में बनेगा। फर्स्ट टाइम मैं अपने चैनल पे बता रही हूँ माइक्रोवेव की कोई डिश। और मैदा और क्रीम को हम मेन बेस लेकर चलेंगे। तो आइए आपको इंग्रेडिएंट्स से इंट्रोड्यूस कराती हूँ। ये मैंने फ्रेश क्रीम ली है अमूल की, जो मैं इसमें यूज करने वाली हूँ। यहाँ पर मैं मलाई भी यूज करती हूँ। अगर आपको फ्रेश क्रीम नहीं है, आपके घर में मलाई है, तो आप वो ले सकते हैं। ये मैंने व्हाइट बटर लिया है जिसके और आइसिंग शुगर है। ये वेकफुल की आइसिंग शुगर है जिससे हम आइसिंग करने वाले हैं। ये सिरप है, चॉकलेट सिरप है हर्शीज का, आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। इसको भी मैं केक में यूज करूंगी क्योंकि मैं चॉकलेट फ्लेवर भी साथ में आपको केक का बताऊंगी। कोको पाउडर है हर्शीज का, और ये मैंने शुगर ली है पीसी हुई। मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगी कि ये बाउल मैंने मैदा का लिया है। इसको अगर मैंने फुल लिया है तो 3/4 में शुगर यूज कर रही हूँ। आप अगर बहुत मीठा पसंद करते हैं तो 1 कप ले सकते हैं। ये मैंने 1 बाउल, सेम बाउल ही मैंने फुल लिया है, बट आपको दिखाने के लिए मैंने मेजरिंग कप में डाला है, तो इतना सा कम है। बेकिंग पाउडर है, वेनिला एसेंस है, नॉट फॉर चॉकलेट केक। जो प्लेन केक बनाऊंगी उसमें मैं वेनिला एसेंस यूज करूंगी। थोड़ा सा मिल्क है, वो केक की कंसिस्टेंसी चेक करते हुए हम डालेंगे। ये 1 टीस्पून हमने सूजी ली है, केवल 1 टीस्पून हम यूज करेंगे। कर्ड है, 3 टेबलस्पून यूज करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये हमने 1 कप से थोड़ा सा कम, आप देख सकते हैं, ये मेजरिंग कप है। अदरवाइज आप कोई भी घर का बाउल, कोई भी कटोरी या कोई भी कप यूज कर सकते हैं। ये मैदा ली है हमने, रिफाइंड फ्लावर लिया है, 1 टीस्पून सूजी, कोको पाउडर यूज करेंगे। पहले मैं इसमें बेकिंग पाउडर डाल रही हूं। ये लेवल लेना है, आप देख सकते हैं 1 टीस्पून लेवल में होना चाहिए। कोको पाउडर हम 3 टेबलस्पून यूज करेंगे। 1, 2 and 3 टेबलस्पून हमने कोको पाउडर लिया है। ये सिरप है। अगर आपके पास चॉकलेट पाउडर है तो आप चॉकलेट पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। चॉकलेट सिरप है। चॉकलेट पाउडर अगर लेना है तो यही 3 टेबलस्पून आप इसमें डालेंगे। सिरप हम बाद में डालेंगे क्योंकि हम इसको छानने वाले हैं। जितना भी ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स है इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और 2-3 बार हम इस छन्नी में से इसको छान लेंगे। जो भी आपके पास छन्नी है उसमें आप ऐसे इसको छानेंगे। ये पर्पस इसका यही है कि बहुत अच्छे से ये मिक्स हो जाए। यहां मैं आपको दिखाना चाहूंगी, 2-3 बार छानने के लिए मैंने इसलिए बोला है कि आप इस तरह से ये इजीली मिक्स हो जाएगा, तो हमारा जो केक है वो अच्छे से राइज करेगा। ये मैंने मिक्सिंग बाउल ले लिया है। सबसे पहले मैं इसमें ये क्रीम डाल रही हूं। मैंने ये 3/4 लिया है, 3/4 कप है। पीसी हुई चीनी है, यानी चीनी को लेकर पीस लिया है, और ये भी मैंने 3/4 कप ली है। कर्ड यूज करेंगे हम, 3 टेबलस्पून कर्ड डाल रही हूं। 1, 2 और ये 3। क्योंकि हम एग नहीं डाल रहे हैं तो ये कर्ड इसमें केक को राइस करने में काम आती है। ये जो सिरप है ये भी मैं यूज कर रही हूं इसमें, 1 टेबलस्पून, 2 टेबलस्पून, और ये है 3rd टेबलस्पून। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। इसको हमने मिक्स कर लिया है। आप विस्कर की मदद से भी कर सकते हैं, बट मैं इसको हैंड ब्लेंडर से कर रही हूं। ये देखिए कितने अच्छे से बीट हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा मैदा और ये मिक्सचर जो हमने बनाया है उसको डालते जाएंगे, और कट एंड फोल्ड मेथड से हम इसको करते जाएंगे, मिक्स करते जाएंगे, थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे।
ये देखिए हमने सारी जो मिक्सचर था, सारी मैदा का मिक्सचर था वो डाल दिया है और अब हमें लग रहा है ये कि गाढ़ा है, इसलिए हम इसमें अब थोड़ा सा दूध डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम देखते जाएंगे और ये देखेंगे कि कंसिस्टेंसी जो है वो पोरिंग हो जाए और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। चारों तरफ से इसको लेके अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए ये अब बिल्कुल तैयार है। ये देखिए इस टाइप की कंसिस्टेंसी केक की होनी चाहिए। अब हमारा ये बैटर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं ये वाला मैंने मिल्क लिया था 60 ml का, इसका हाफ ही यूज हुआ है, 30 ml यूज हुआ है। तो बट डिपेंड करता है, आप क्रीम ले रहे हैं तो वो पतली है और आपको मिल्क डालने की जरूरत है या नहीं, आपको देखना पड़ेगा। ये मैंने सिलिकॉन का मोल्ड लिया है, आप कोई भी जो यूज करते हैं माइक्रोवेव सेफ है वो ले सकते हैं। इसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है, आप बटर यूज कर सकते हैं, घी भी लगा सकते हैं। और इसके ऊपर अब हम इसको मैदा से डस्ट करेंगे। और जो एक्सेस मैदा है वो हम इसको निकाल देंगे। एक्सेस जो मैदा है वो हम इसमें निकाल लेंगे। इसमें ऐसा करने से केक हमारा चिपकता नहीं है। अब हम इसमें ये बैटर डाल देंगे। ये हमने इसमें डाल लिया है और अब हम इसको 2-3 टाइम्स ऐसे टैप कर देंगे और माइक्रोवेव में बनने के लिए रखते हैं। ये मैंने 5 मिनट्स के लिए रख दिया है। डिपेंड करता है आपके माइक्रोवेव में कितना टाइम लगेगा। मेरा इसमें केवल 5 मिनट्स लगता है, इसलिए आप चेक कर सकते हैं। बीच में आप टूथपिक से या नाइफ की मदद से चेक करें कि आपका केक तैयार हो गया कि नहीं। चलिए आइए चेक कर लेते हैं। यस, ये हमारा केक बनकर तैयार है। वाओ, लवली। आप देख सकते हैं। इसको ठंडा होने देंगे और फिर हम इसको डिमोल्ड करेंगे। केक ठंडा हो गया है, आप देख सकते हैं। तो हम इसकी साइड्स जो हैं इससे नाइफ की सहायता से अलग कर लेंगे। और अब इसको डिमोल्ड करेंगे। ये हमने डीमोल्ड कर लिया है। थोड़ा सा हमारा इसमें अच्छे से मैदा कोट नहीं हुआ इसलिए लगा रह गया। अब हम इसको सीधा करेंगे और आप देख सकते हैं कितना अच्छा केक बनकर हमारा ये तैयार है। ये देखिए, ये हम ऑलरेडी आपको दिखा चुके हैं। ये वाला केक ब्राउन वाला जो चॉकलेट का बनाया है और ये मैंने एक और व्हाइट बनाया है। वीडियो ज्यादा लंबी ना हो इसलिए मैंने आपको बिना दिखाए ये बेक कर लिया है। इसमें डिफरेंस ये है कि मैंने इसमें कोको पाउडर और जो मैंने चॉकलेट सिरप यूज किया है वो नहीं डाला है। बाकी सब सेम है और वेनिला एसेंस की कुछ ड्रॉप्स मैंने इसमें डाली हैं। बाकी एवरीथिंग इज सेम। इधर मैंने बटर ले लिया है। इसमें मैं डबल आइसिंग शुगर यूज कर रही हूँ। ये आइसिंग शुगर के बॉक्स के पीछे भी लिखा होता है मेथड, ये इधर आप पढ़ सकते हैं, उसी मेथड से आप बना सकते हैं। फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लेमन और सम ड्रॉप्स ऑफ वेनिला एसेंस डालकर हम इसको मिक्स करेंगे। अब हम इस सबको मिक्स कर लेंगे आइसिंग शुगर साथ साथ मिलाते हुए। ये हम घर पर ही आइसिंग की तैयारी करेंगे। बहुत एक पतली सी लेयर मैं इसमें लगाने वाली हूं। केक ठंडा होने के बाद हम इसको ऐसे बड़ा नाइफ लेके बीच में से ऐसे कट करेंगे क्योंकि हम लेयर्स लगाने वाले हैं। और ऐसे आप इसको आरी जैसे चलाते हैं उस टाइप से करके कट करें ताकि स्मूथ सरफेस आए। ऐसे ही हम इस पे हल्की सी आइसिंग की लेयर लगाएंगे। ये केवल इसको स्टिक करने के लिए है। मैं ये विदाउट आइसिंग ही पसंद करती हूं। इसके ऊपर अब हम इसको रख लेंगे और इसको भी मैं ये आइसिंग लगाकर सारा इक्वल स्प्रेड करेंगे। हल्का सा मीठा टेस्ट आए बस। बाकी हम इसको प्लेन ही बनाने वाले हैं। कुछ लोग आइसिंग कम खाते हैं, उनके लिए मैं ये
बता रही हूं, और ये बिल्कुल डिफरेंट होगा, आपने पहले कभी नहीं खाया होगा। इसके ऊपर हम फिर व्हाइट रखेंगे और फिर से इस पर आइसिंग लगाएंगे। ये बहुत अच्छा लगेगा, बच्चे बहुत खुश होके खाते हैं। आप टिफिन में भी दे सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज आप लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। इसके ऊपर हम ये लेयर रख देंगे, आप देख सकते हैं। ऐसे हम इसको सीधा काट लेंगे, सीधे पीसेस, बड़े बड़े पीसेस में। और ये बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हमने इसको कन्वेक्शन पे नहीं किया है, माइक्रो किया है, इसलिए व्हाइट वाला केक बिल्कुल व्हाइट रहता है। उसी को हमें करने के लिए ये डिजाइन बनाते हैं तो वो डिफरेंट लगता है। अदरवाइज व्हाइट वाला वो ऐसा लगता है जैसे कच्चा है। आप ऐसे भी पीसेस कर सकते हैं, ट्रायंगल भी कर सकते हैं। अगर आप राउंड बना रहे हैं तो आप उसको ट्रायंगल काट सकते हैं। चॉइस आपकी है, डिजाइनिंग आपको कैसे करना है, दोनों तरह से अच्छा लगता है। आप देखिए कितना अच्छा बना है। ओ माय गॉड, अगर इतना अच्छा अपना केक बने तो कितनी खुशी होती है मेहनत करने से। और ये देखिए मैंने एक पीस ऐसे ट्रायंगल में लगा दिया है, ये ट्रायंगल है, और एक ऐसे सीधा सीधा काटा है। तो आप देख सकते हैं, चॉइस आपकी है, कोई भी ले सकते हैं। बहुत यम्मी लगने वाला है, प्लीज जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आप मुझे शेयर कीजिएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। थैंक यू वेरी मच।